हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। मैं जानती हूँ आप सब अच्छे हैं और आज हम एक बहुत ही अच्छा गाना गाने जा रहे हैं और हमारे पास इंस्ट्रूमेंट नहीं है, वी डोंट हैव इंस्ट्रूमेंट। सो आज हम ये बताएंगे, क्या बोलते हैं इसे, स्टडी टेबल में ये आज तबला बजाएगी और मैं गाऊंगी। सो आई होप यू गाइज लाइक इट। चलिए लेट्स स्टार्ट। ओके, 1 2 3 स्टार्ट। डंडकोरा पाडू स्याली क्यों लड़ा वेगे, स्याली क्यों लड़ ए जा औणक में ओलू जीजा करना मजाक, जीजा मारना ढसाक। डंडकोरा पाडू स्याली क्यों लड़ा वेगे, स्याली क्यों लड़ ए जा औणक में ओलू जीजा करना मजाक, जीजा मारना ढसाक। जीजा छो में तेरू किले में देखी तो डर दी, जीजा छो में तेरू किले में देखी तो डर दी, जो लड़का बना किले नखरा इना कर दे, जो लड़का बना किले नखरा इना कर दे। चल रे उल्हाड़ा चली डंडकोरा सैर, सैली करना अबेर, डंडकोरा पाड़ू सैली क्यों लड़ा वेगे, सैली क्यों लड़ ए जा। जीजा स्याली की मजाक सदनी बिट्टी कुरीबाज, जीजा स्याली को मजाक सदनी बिट्टी कुरीबाज। आज मैं भी देख लूं जरा मेरी स्याली को कन मिजाज, आज मैं भी देख लूं जरा मेरी स्याली को कन मिजाज। चल रे उल्हाड़ा स्याली डंडकोरा सैर, स्याली करना अबेर, डंडकोरा पाड़ू स्याली क्यों लड़ा वेगे, स्याली क्यों लड़ ए जा। थैंक यू। थैंक यू। शेयर करना ना भूलिए।